अंजलि जी, बहुत ही प्यारा शायरी है आपके लिए, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। बड़े प्यार से लिखे हैं सिर्फ आपके लिए। खुश है तू हमें याद ना करके, अंजलि जी, कि खुश है तू मुझे याद ना करके, हंस रही है तू हमसे बात ना करके, बात ना करके। ये हंसी तेरी होठों से कहीं ना जाए, कि हंसी तेरी होठों से कहीं ना जाए, खुदा करे तू मेरी मौत पर भी मुस्कुराए, तू मेरी मौत पर भी मुस्कुराए। आई मिस यू।